दोस्तों ये वॉशिंग मशीन मैंने मंगाई थी फ्लिपकार्ट से मार्क और ये मुझे इसके प्राइस थे, ऑनलाइन प्राइजेस थे 8,799, जो कि मुझे ऑनलाइन पेमेंट करने पे डेबिट कार्ड से थ्रू 980 रुपये का और डिस्काउंट भी मिला है, जिससे ये मुझे पड़ी है 7,819 रुपये। देखते हैं ये किस तरीके से पैकिंग वगैरह तो काफ़ी अच्छी थी। ये इसका पानी से भीगी हुई निकली है मेरे ख्याल से। इसको टेस्ट करके देखा होगा, ये सब भीगी हुई आप जिस तरह से देख रहे हैं पूरा ये सब पोर्शन भीगा हुआ निकला है, तो ये जाहिर सी बात है ये चेक किया गया होगा कंपनी द्वारा। ये देखो काफ़ी चीप प्राइस में अच्छी दी हुई है। और इसी तरह वाटर इंजेक्ट पानी लेने के लिए, और ये आप देख रहे हैं वॉश टाइमर है, इसमें वॉश लेफ्टर है, इसमें 3 तरह का जो वॉशेस दी हुई है।